गाइस ये है BMW X5 थर्ड जनरेशन F15 का ऑटोमेटिक 4x4 X ड्राइव गियर बॉक्स। एंड इस गाड़ी के जिस इशू पे हम काम कर रहे हैं, ये इशू एक वर्ल्ड वाइड प्रॉब्लम है BMW X5 के अंदर। इस गाड़ी के कस्टमर अपनी फैमिली के साथ बिहार से वैष्णो माता जा रहे थे, जहां कुरुक्षेत्र हाईवे के ऊपर इस गाड़ी के ट्रांसफर केस से ड्राइव शाफ्ट टूट के इसके गियर बॉक्स की होजिंग एंड चैम्बर को कंप्लीटली डैमेज कर दिया। गियर बॉक्स के इंटरनल पार्ट्स को जब हमने डिसमेंटल किया तो इसकी वॉल बॉडी, मेगाट्रॉनिक एंड इंटरनल गियर्स की कंडीशन हमें ठीक लगी, वो कहीं से डैमेज नहीं थे। तो हमने कस्टमर को एडवाइस किया वो कंप्लीट गियर की बजाय सिर्फ इसकी होजिंग एंड चैम्बर को रिप्लेस करें। यूजुअली इन गाड़ियों के गियर बॉक्सेस काफी ज्यादा महंगे होते हैं, 10 से 12 लाख रुपए के मिलते हैं। एंड अगर मार्केट में आप यूज्ड गियर बॉक्स भी सर्च करते हैं तो 2-2.5 लाख रुपए से कम गियर बॉक्स नहीं मिलता। अगर एक यूज्ड गियर की भी हम बात करें तो 2-2.5 लाख रुपए की बजाय हमने सिर्फ 40 से 50 हजार रुपए में इस गियर को कंप्लीट रिपेयर करके कस्टमर को गाड़ी डिलीवरी किया। गाइस अगर आप भी कोई प्रीमियम लग्जरी गाड़ी चलाते हैं, आपकी गाड़ी के कोई गियर में, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में कोई प्रॉब्लम है, तो आप हमारी वर्कशॉप ऑटो फ्यूजन विजिट कर सकते हैं।